हेलो दोस्तों। अरे वाह, देखो स्कॉर्पियो कहाँ जा रहा है। ये वाह, अरे यहाँ तो रोड का काम चल रहा है। देखो देखो, यहाँ तो जेसीबी मशीन काम कर रही है। ये देखो, ये जेसीबी मशीन कैसे इस पत्थर को उठा रही है। अरे अभी हम कैसे जाएंगे। चलो इनकी मदद करके हम भी जल्दी जल्दी इस रोड को पूरा बनवा देते हैं। चलो देखो, ये जेसीबी मशीन यहाँ पे पत्थर को रख दिया है। ओहो अमेजिंग। चलो ये जेसीबी मशीन यहाँ पे क्या कर रही है। चलो ये तो गड्ढा है, देखो यहाँ पे और गाड़ी आ चुका है। चलो इसके अंदर हम मिट्टी भर के लेके आएंगे और इस गड्ढे को भर देंगे जल्दी जल्दी। चलो गाड़ी तुम रिवर्स चलो। चलो अभी हम मिट्टी लेके आएंगे। चलो ये देखो हमारा गाड़ी आ चुका है। देखो यहाँ पे तो ट्रैक्टर ही है। चलो पहले हम इस ट्रैक्टर के अंदर मिट्टी भर देते हैं। चलो इस मशीन को लेके आते हैं और उस ट्रैक्टर के अंदर हम मिट्टी भर देते हैं। ये देखो हमारा मिट्टी इस ट्रैक्टर के अंदर कैसे भर रहा है। ओहो वाह अमेजिंग दोस्तों। चलो ये देखो हमारा ट्रैक्टर मिट्टी से भर चुका है। चलो अभी हम इस गड्ढे के अंदर खाली करके आते हैं ये सारा मिट्टी। वाह देखो हमारा ट्रैक्टर कैसे जा रहा है। चलो दोस्तों, आप वीडियो को लाइक करो और चैनल को सब्सक्राइब करो। ये देखो हमारा ट्रैक्टर आ चुका है। चलो इसको हम रिवर्स करके सही कर देते हैं और हमें खाली करने में आसानी रहेगी। चलो मैं इसको खोल देता हूँ। अभी हमारा मिट्टी इस गड्ढे के अंदर पूरा खाली कर देते हैं। चलो ये देखो हमारा मिट्टी हो चुका है। वाह देखो हमारा ट्रैक्टर भी चला गया। अभी हम इस ट्रक के अंदर मिट्टी भरेंगे और इस ट्रक को भी हम वहाँ पे लेके जाएंगे। चलो ये देखो हमारा ट्रक भी भर चुका है। ओहो वाह वेरी नाइस दोस्तों। ये देखो ये तो जेसीबी मशीन तो बहुत ही स्पीड से काम कर रही है। चलो अमेजिंग दोस्तों, वेरी नाइस। चलो ये देखो हमारा ट्रक भी भर चुका है। चलो अभी हम इस ट्रक को भी लेके जाते हैं और वहाँ पे हम ये सारा मिट्टी खाली कर देंगे और हमारा गड्ढा भी भर जाएगा और हमारा रास्ता भी तैयार हो जाएगा, तो हमें जाने में आसानी हो जाएगी। चलो ये देखो, चलो इस ट्रक को हम घुमा देते हैं और सारा मिट्टी यहाँ पे खाली कर देते हैं। ये देखो हमारा सारा मिट्टी खाली हो चुका है। अभी हम इस जेसीबी की मदद से इस मिट्टी को समतल कर लेंगे। चलो ये देखो हमारा मिट्टी समतल हो चुका है। वाह देखो वेरी नाइस। ये तो जेसीबी बहुत अच्छे तरीके से काम कर रहे हैं। ओहो वाह देखो हमारा रास्ता बन के तैयार हो चुका है। ये देखो हमारे जेसीबी चला गया। वाह दोस्तों वेरी नाइस। ओहो।